हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करते हैं आप अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों, ये हमारी जो है टाटा की हाईवा है VS4। इसके क्राउन के पास से आवाज़ आ रही है, तो अभी हम इसका एक्सल और क्राउन खोल के देखेंगे आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो अभी इसका पहले एक्सल खोलेंगे, दोनों एक्सल खोल के देखेंगे कि आखिर प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि इसमें जो है बीच वाले क्राउन से आवाज़ आ रही है। जैसे ही हम गियर डालते हैं तो गाड़ी हमारी खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ करती है, और यदि हम 4x4 लगा देते हैं तो आवाज़ नहीं करती है। अगर हम ऐसे गाड़ी चलाते हैं नॉर्मली तो आवाज़ करती है, और 4x4 लगाते हैं तो आवाज़ नहीं करती है। ऐसे चलाने में बीच के क्राउन से आवाज़ आती है। तो आज इसे हम जो है खोलेंगे और देखेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो आइए चलते हैं, एक्सल खोलते हैं, इसके बाद क्राउन को जो है खोलेंगे, क्राउन में देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम चलते हैं एक्सल की ओर, एक्सल इसका खोलेंगे। तो आइए चलते हैं। ये है एक्सल। अभी इनको खोलेंगे, खोलने के बाद देखेंगे आखिर इस पर प्रॉब्लम क्या है। तो ये देखिए जो है एक्सल जिसका टूटा हुआ है, यहाँ पर इतने लोग देख रहे हैं। टाटा VS4 गाड़ी है, ये देखिए। ये देखिए इसका जो एक्सल है टूटा हुआ है, ये देखिए। और आधा एक्सल जो है इसका क्राउन में है, जो कि अभी क्राउन हम खोल रहे हैं। 19 नंबर के बोल्ट लगे होते हैं, स्टड होते हैं उसमें। अभी देखिए हमने क्राउन के स्टड खोल रखा है, क्राउन को नीचे गिरा रखा है। क्या कर रहा है? तो इसमें हमारा छोटा मैकेनिक है, छोटा सा आ जाएगा, जो कि इसमें घुसेगा अंदर से। ये देखिए ये जाएगा अंदर, ये देखिए अंदर सुबह सुबह आया कर मेरे यहाँ, मैं तेरे को व्यायाम कराऊंगा तगड़ा वाला। टूटा हुआ है, ये देखिए अंदर में पड़ा हुआ है इसके। ये देखिए निकाल दिया, मैं आप लोगों को भी दिखा रहा हूँ। पड़ी हुई है। तो आइए चलते हैं, मैं आपको बाहर की ओर अब ले चलता हूँ और बाहर से आप लोगों को दिखाऊंगा। इस साइड में एक्सल टूटा हुआ है ड्राइवर साइड का। तो ये देखिए बाहर क्राउन रखा हुआ है, और मैं चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ टूटा हुआ भाग इसका कहाँ है और इसमें और प्रॉब्लम क्या क्या आई हुई है क्राउन पे। तो ये मैं बाहर आ चुका हूँ। ये क्राउन हमारा गाड़ी के नीचे ही है साइड पे। ये इसका एक्सल टूटा हुआ जो ये देखिए टूट गया है। तो रिपेयर करने की वीडियो में किसी अगले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि एक्सल टूटा हुआ रिपेयर कैसे करते हैं, इसे वेल्ड करके कैसे सही करना है। ड्रेन प्लग इसके नीचे पड़ा है, काम चलाने के लिए लाई के नीचे किया जा सकता है। तो अभी मैं आप लोगों को जो है इसके बारे में अगले वीडियो में बताऊंगा। और ये अपना क्राउन है, इसमें देखिए चकनट इसका ढीला हो गया है। ये देखिए चकनट इसका ढीला है, और बैरिंग में भी हल्का हल्का चाल है, यानी इसी कारण से टूटा हुआ है। चकनट ढीला होने और बैरिंग की वजह से हल्की चाल थी, तो झटका मार रहा था, झटका मारने की वजह से ये टूटा होगा। ये देखिए इतनी हल्की हल्की चाल है। तो दोस्तों क्राउन को हम खोलेंगे। तो ये देखिए क्राउन खोल रहे हैं, आगे का हिस्सा की खाली वाली लगी है वो निकाल दी है, 30 नंबर के बोल्ट लगे रहते हैं, और बैरिंग वगैरह सब निकाल दिए खाली की। देखिए जिसका हम लोग जो है वार्सल वगैरह चेक करेंगे। ये देखिए इसके वार्सल हैं, ये देखिए ये वार्सल इसका कट चुका है। स्टार का जो वार्सल लगता है वो कट चुके हैं। स्टार वार्सल रहता है, और स्टार पे जो कटोरियाँ लगती हैं वो भी चेंज करेंगे। तो ये भी खोला है तो चेंज ही कर देते हैं। ये देखिए कट चुका है। तो इसमें जो है इसका पार्ट सारे रखे हुए हैं, सारी स्टार वगैरह इसको निकाल दिए हैं, खाली बोलने के बाद सारी स्टारों को निकाल लिया है, खोल दिया है। अब ये पीछे का 4x4 का निकालना है। तो आप लोगों को सबसे पहले 4x4 खोल लेना है, थोड़ी की मदद से खोलना है। 16 नंबर के बोल्ट लगे होते हैं, उन्हें खोलने के बाद छेड़ने का थोड़ी मदद से खोलना है। ये देखिए इसको घुमाएंगे, चारों तरफ से छेनी मारेंगे, छेनी मार के खोलेंगे। इसको सीधा कर दिया है, साइड से मारेंगे और ऊपर से 2 लोग इसको उठाएंगे ताकि आसानी से उठ जाए, ताकि चोट
ना लगे। खोला जा रहा है, इसको उठाएंगे, वजन होता है। चारों तरफ से आप लोगों को ऐसे छूने की मदद से स्पेस कर लेना है। नट बोल्ट बोल्टों में फंसा होता है। गए देखिए खुल चुका है, ऑलरेडी निकाल दिया गया है। जो अंदर कंडक्टर साइड थी, कोई ले गया होगा, कहीं टूटी होगी। शन गेयर वगैरह हमारा जो पड़े हुए हैं इनको निकाल के देखेंगे, स्टार वगैरह। तो ये सारा कुछ सही है फिलहाल, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं समझ में आ रही है। स्टार सारे सही हैं, सिर्फ वार्सल जो है, ठस वार्सल जो हमारा स्टार के पीछे खड़ा होता है, तो इसका डैमेज हुआ है, तो उसको हम चेंज करेंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो को आप लोगों को अच्छी लगी हो, तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब में करें। और फिर मैं अगले वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा इसे कैसे सेट करना है, कैसे फिटिंग करना है। ये सारा प्रोसेस मैं आप लोगों को अगले वीडियो में दिखाऊंगा। और एक्सल को रिपेयर करने के बारे में भी आप लोगों को मैं दिखाऊंगा कि एक्सल रिपेयर कैसे करते हैं, वेल्ड करके एक्सल को कैसे बनाते हैं, वो जो मैं आप लोगों को अगले वीडियो में दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी अगले नए टॉपिक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।